नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube चैनल सुनील शॉर्ट हैंड में। अगर बिहार पेल्ट्रॉन में अगर आप मॉक टेस्ट देना चाहते हैं कि किस प्रकार का मॉक टेस्ट आता है, तो उसके लिए आपको गूगल में सर्च कर लेना है बिहार पेल्ट्रॉन। उसके बाद आपको इस प्रकार का साइट दिखेगा, बिहार स्टेट इलेक्ट्रॉनिक्स डेवलपमेंट कॉरपोरेशन LTD। इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर जब आप क्लिक कीजिएगा तो आपको इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा। उसके बाद आपको नीचे आना है। नीचे आइएगा तो देखिए यहाँ पर लिखा है न्यूज इवेंट, यहाँ पर लेटर एंड सर्कुलर्स लिखा है। इसके बाद आपको न्यूज इवेंट में नीचे आना है। यहाँ पर दिया है व्यू ऑल न्यूज एंड इवेंट, इस पर क्लिक करना है। उसके बाद नीचे आ जाना है आपको। नीचे आइएगा, देखिए इस तरह का 1 2 3 4 5 लिखा हुआ है। यहाँ पर लिखा हुआ है शोइंग 10 से 48 तक का, इस पर नेक्स्ट करना है। नेक्स्ट कीजिएगा, देखिए तो यहाँ पर लिखा है मॉक लिंक स्टेनोग्राफर इंग्लिश टाइपिंग, मॉक लिंक स्टेनोग्राफर हिंदी टाइपिंग। तो अगर आप इंग्लिश टाइपिंग देना चाहते हैं तो इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर आपको क्लिक करने के बाद नीचे आना है मॉक लिंक ऑफ स्टेनोग्राफर इंग्लिश टाइपिंग, इस पर आपको क्लिक करना है, इस वाले लिंक पर। इसके बाद यहाँ पर आप जो भी कुछ भी भर के यहाँ पर साइन इन कर लीजिएगा। देखिए तो आपको इस तरह का इंटरफेस दिखेगा। इस पर आपको आगे बढ़ना है। नीचे जब आइएगा, यहाँ से नेक्स्ट कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर चेक, यहाँ पर क्लिक करके यहाँ पर आगे बढ़ जाना है। देखिए तो यहाँ पर आपका टाइमर चलेगा। जैसे ही आप लॉगिन हो जाइएगा, यहाँ पर देखा है इंग्लिश मॉक टेस्ट, यहाँ पर आप टाइपिंग अपना करके देख सकते हैं कि किस प्रकार का टाइपिंग आता है। अगर इसी प्रकार से आप हिंदी का टाइपिंग देना चाहते हैं तो उसको देख लीजिए। हिंदी टाइपिंग देने के लिए यहाँ से इसको बैक जाइए। यहाँ पर आपको नेक्स्ट पर आना है। यहाँ पर देखिए लिखा है कि मॉक लिंक स्टेनोग्राफर इन हिंदी, इस पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद इस वाले लिंक पर क्लिक करना है। उसके फिर लॉगिन होना है। उसके बाद इस सब आपको पढ़ना है तो पढ़ लीजिए। उसके बाद नीचे आइए, यहाँ से नेक्स्ट कर लीजिए। यहाँ से क्लिक करके ऐसे आई एम रेडी टू बिगिन, इस पर जहीं क्लिक कीजिएगा आपका टेस्ट स्टार्ट हो जाएगा। यहाँ से देखिए यहाँ पर टाइमर चलना स्टार्ट हो जा रहा है। अब उसके बाद यहाँ पर आप क्लिक कर लीजिए। आपको मंगल फॉन्ट में देना है तो यहाँ से देखिए जो इंग्लिश दे रहा है यहाँ से आपको हिंदी पा जाना है, और यहाँ से इनपुट 3 क्लिक कर लेना है। आप में अगर मंगल फॉन्ट नहीं है तो उसको डाउनलोड कर लीजिए, तभी आप दे पाइएगा। तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि किस प्रकार से टाइपिंग फॉल्ट पूछा जाता है, किस प्रकार से टाइपिंग करना है, आपका टाइपिंग स्पीड क्या है। कमेंट कर में जरूर बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा।